बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सनशाइन टेस्टी मील्स में आप सबको खुश आमदीद। आज सनशाइन टेस्टी मील्स की किचन में मैं बना रही हूँ कहवा। और ये कहवे की रेसिपी जो है बहुत फ़ायदेमंद होगी उन लोगों के लिए भी जिनके गले ख़राब है, जिनको बुखार है, खांसी है, और बाकी जो इसके फ़ायदे हैं मैं साथ साथ बताऊँगी। अच्छा, इसके लिए कहवा बनाने के लिए मैंने एक पतीली में 5 कप पानी लिया। मैंने 4 कप कहवा बनाना है तो 1 कप इजाफी लेना है पानी। तो वो खुश्क हो जाएगा और 4 कप हमें मिल जाएंगे जितने के हमें चाहिए। अच्छा, अब इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट जाएंगे उनकी अफादियत से आप सभी वाकिफ़ हैं। तो मैं सौंफ डालूँगी 1 चाय की चम्मच, और साथ ही साथ सब्ज़ इलायचियाँ मैं डालूँगी 4 अदद। तो ये दोनों ही बहुत ही अच्छे होते हैं हेल्थ वाइज। अच्छा, पानी को उबाल आ रहा है, अब इसके अंदर इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं। सौंफ की खुशबू बहुत अच्छी होती है और इलायची जो होती है ये भी पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। तो इसको पकने देंगे। जो बाकी के इंग्रेडिएंट है वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने पुदीना ले लिया है। पुदीने को अच्छे तरीके से 3-4 पानियों से इसको मैंने वॉश किया एक प्याली में डाल के, क्योंकि इसके अंदर मिट्टी रह जाती है फिर भी। तो अच्छे से वॉश करके मैंने ऐड कर दिया है पतीली के अंदर। तो पुदीना जो है इसके जो है ये खून साफ़ करता है। दूसरा, ठंडी तासीर होती है इसकी, लेकिन कहवे में इसका जो इफ़ेक्ट होता है वो बहुत अच्छा होता है। ख़ास तौर पे जिनको बुखार हो, गला ख़राब हो, खांसी हो, तो पुदीना उनकी प्रोटेक्शन करता है। ये बहुत इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है। फ्रेशनेस के लिए भी बहुत अच्छा है। चाहे आप दही में ले, सैलड्स में ले, या रेसिपीज़ जो बाकी होती है, सालन होते हैं उनमें ले, या जूसेस में ले, तो ये बहुत इफ़ेक्टिव होता है। देखिए, पुदीने की वजह से कलर भी इसका चेंज हो गया है। अब अच्छे अच्छे उबाल आ रहे हैं, अच्छे खासे उबाल आ रहे हैं। तो फ्लेम ऑफ करने से 2 मिनट पहले, 1-2 मिनट पहले मैंने इसके अंदर चीनी ऐड की है। पर अदरक भी कप ऐड किया। 1 स्पून चीनी है। तो चीनी आप हस्बे ज़ायका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने 4 चम्मच चीनी डाली। अब फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। चीनी बहुत इजीली डिज़ोल्व हो जाती है। तो अब बस कप आउट कर रही हूँ मैं कहवे को। तो ये है कहवे की फाइनल लुक। बहुत ज़बरदस्त बना है और बहुत इजी रेसिपी है, क्विक रेसिपी है। तो ये कहवा सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं है जो कि बीमार हो, बल्कि उनके लिए भी है जो बिल्कुल फिट फाट है। जो लोग अपना वेट लॉस करना चाहते हैं और जो बहुत दुनिया जहान के टोटके आजमा चुके हैं लेकिन फिर भी उनका वज़न कम नहीं होता, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल नहीं होता, तो ये उनके लिए मैजिकल रेसिपी है। वो डेली इसका इंटेक लेंगे तो 4 से 6 हफ्तों में वो इसका असर भी देखेंगे और उनको वेट में नुमाया कमी फ़ील होगी। और हाँ, जो वेट लॉस करना चाहते हैं वो इसके अंदर लेमन जूस ऐड करें। ये बेस्ट टिप होता है। जो लेमन होता है उसमें खटाई होती है जो चर्बी को पिघलाती है। तो जिन्होंने अपना वेट कम करना है वो इसके अंदर लेमन ऐड करें, तो बहुत तेज़ी तेज़ी से इफ़ेक्ट होगा उन पे। तो ये रेसिपी आज की आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। आई एम श्योर बहुत पसंद आई होगी। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।